हाँ जी व्यास जी बताइए, आपको कितने दिन से पानी पी रहे हैं और क्या फर्क पड़ा है? सर मैं करीबन 15 दिन से मतलब पानी पिया मैंने और 25 अप्रैल से पानी पी रहे हैं। और उसके पहले क्या है, मेरे को थोड़ी सी 1.5-2 साल से प्रॉब्लम चल रही थी कि मतलब मेरे को छाती में कफ जमा हुआ था, तो वो निकल नहीं पा रहा था। मैंने कुछ मेडिसिन ली भी थी, उसके बाद भी जैसे मुंह से निकलना चाहिए तो वो भी नहीं निकल पा रहा था। बाद में किसी डॉक्टर ने मेरे को बोला कि आप एक काम करो, एक्सरा करवाना, तो अपन देख लेते हैं कि कोई प्रॉब्लम होती है तो फिर उस हिसाब से आपका इलाज करते हैं। तो एक्सरा करवाने के बाद में मतलब मेरे को जो निकला वो छाती में कफ निकला, लेकिन उसके बाद जब मैं पानी पीना मैंने जब चालू करा तो 15 दिन में मेरी नाक से जो कफ निकल रहा था ना वो निकलना बंद हो गया। तो मेरे को सबसे ज्यादा रिलीफ मिला। बाकी भी मेरी मिसेज को जो पैरालिसिस का जो अटैक आया था जी, इनको भी 2018 में तो मेरे सीधे पाँव में लचक आती थी थोड़ी सी, तो वो बंद हो गई पानी पीने से। 2018 में आया था आपको अटैक? 20 मार्च को। तो 25 से मतलब आपको लगभग 20-25 दिन हो गए पानी पीते पीते, है ना? अभी आप पानी लेके आते थे? अभी आज भी तो मंगाया पानी मैंने गुड़िया से। अच्छा। मशीन चालू नहीं हुई और हाँ, मशीन तो आ गई ना आपके? आ तो गई, लग भी गई, 15 दिन हो गए लगे को। ओके। पर वो क्या था कि वो कंट्रेशन वो हमारा लाइट का कनेक्शन नहीं हो पाया था ना, तो उसकी वजह से चालू नहीं हुई थी। तो कुल मिला के आप लोग बड़े मतलब संतुष्ट हैं पानी से? पानी तो बहुत अच्छी चीज है। हाँ, आपको ऐसा तो नहीं लगता कि यार कोई बड़ी महंगी चीज खरीद ली, गलत खरीद ली? पानी मतलब पानी से तो पूरा जीवन चलता है सर। मतलब पानी के अलावा तो आप कुछ जिंदे रह नहीं सकते हो आप देखा जाए तो। वेरी गुड। तो ये बड़ा ड्रास्टिक चेंज है, क्योंकि पिछले कई साल सर पानी वाकई में सही बात है। पानी अगर आप साफ सुथरा मिलेगा तो शरीर भी आपका कहीं ना कहीं मतलब एक इम्प्रूवमेंट अच्छा लगेगा। जैसे पहले लगती थी उससे डबल लगने लगी। अच्छा, भूख भी खुल गई आपकी, है ना? और किसी को घर में बच्चों को कुछ फर्क पड़ा? हाँ, अभी तो जो बच्चे देखे दोनों ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हम लोगों मैं आपकी मशीन देख सकता हूँ कहाँ पे लगी है? ये देखिए यहाँ पे, ये वाह, वेरी गुड, कमाल है। बताइए, लोग बोलते हैं कि ये मशीन बहुत महंगी है। वो लगती है शुरू में महंगी, सर महंगी अपने शरीर से महंगी कुछ नहीं है। अपने शरीर से बढ़कर कुछ नहीं है। अपना शरीर स्वस्थ सब स्वस्थ। बिल्कुल सही कहा। मेरे ख्याल से ये लोग इसकी वैल्यू जब तक पता नहीं लगती तब तक लोगों को ये मशीन महंगी लगती है। अपन वापरेंगे, पिएंगे, दिखेंगे तो समझ में आएगी ना लोगों को भी। हमको भी इतने दिन विश्वास नहीं हुआ सर। काफी दिन पहले वहाँ गार्डन में थे, सुपेकर गार्डन में, जब भी डेमो दिखा के आ गए थे। जब से चल रही थी हमको कि मशीन लाना। पर आपका घर वहाँ से बहुत दूर पड़ता था, सुपेकर गार्डन लेने के आते पानी बोल। राइट। ये तो जब भी बोला था सर ने कि आप वहाँ से ले आओ तिवारी जी के से पानी पीना चालू करके देखो, चलिए, समझ में आएगा। थैंक यू वेरी मच। आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हमेशा हेल्दी रहें। धन्यवाद।